Hello friends, welcome to my channel Ruchi Sharma Videos. Today we are covering phonic sounds which are very important when we have to teach the children writing 2, 3 or 4 letter words. In fact, बड़े classes के लिए भी हमें phonics की ज़रूरत पड़ती है, but this is the base to be given up to the standards of KG and first. तो आइए स्टार्ट करते हैं सिखाना कैसे है। ये तो हम सभी जानते हैं ए से कौन सी साउंड आएगी, बी से कौन सी साउंड आएगी, लेकिन आज का वीडियो साउंड्स के लिए नहीं है, बच्चों को कैसे सिखाया जाएगा वो उस तरीके से मैं आपको बताऊंगी। हमने बच्चों को जब इस स्टेज पे लेके आना है फोनिक साउंड सिखाने तक, तब तक हम बच्चों को सिखा चुके हैं अल्फ़ाबेट्स। और ये बहुत प्रॉब्लम फेस होती है पेरेंट्स के साथ कि बच्चा फोनिक साउंड्स नहीं कवर कर रहा है और उसकी वजह से बच्चा स्पेलिंग्स नहीं लिख पा रहा है। तो हम बच्चों को कंफ्यूजन में नहीं रखेंगे। ए बी ब सी ख नहीं, सिंपल तरीके से सिखाइएगा। ए फॉर एप्पल आपने सिखाई दिया, ए फॉर एप्पल, तो बी फॉर बस, बैग, बुक, जो भी आपने सिखाया है। सी फॉर कैट, डी फॉर डॉग, ई फॉर एग और एलिफेंट, एंड एफ फॉर फिश, सो ऑन। तो आप बच्चे को बस यही समझाएंगे। ए फॉर एप्पल, एप्पल किससे स्टार्ट हो रहा है? ऐसे। बच्चे को लिखने से देखकर नहीं समझ आएगा, बच्चे को बोल के समझ आएगा। ए फॉर एप्पल, तो कोई भी वर्ड जो बच्चा रिलेट कर रहा है अल्फ़ाबेट से, वो किससे शुरू हो रहा है? बी फॉर बैग, बैग से किससे शुरू हो रहा है? ब से, बै की आवाज़ आ रही है तो बी से बै की आवाज़ आती है। सी फॉर कैट, सी से किसकी आवाज़ आती है? कै की, बिकॉज कैट कैसे शुरू हो रहा है? डी फॉर डॉग, ड, डॉग। ई फॉर एलिफेंट, तो ऐसे शुरू हो रहा है तो ई से भी ए की आवाज़ आ रही है, एलिफेंट। एफ फॉर फिश, एफ फॉर फ बच्चा नहीं रिकॉल करेगा, लेकिन एफ फॉर फिश आता है तो जल्दी से बता देगा फ से शुरू हो रहा है, इसीलिए हमें इस तरह से कवर कराना है। अब वर्ड्स कैसे सिखाने हैं, स्पेलिंग्स कैसे सिखानी है। सपोज हमें लिखना है, अब अगर हमें लिखना है फन, एफ, एफ फॉर फिश, या तो आप ऐसे ही लर्न कराएंगे, फ से शुरू हो रहा है फिश। ये बिलीव मी, इट इज़ वेरी इजियर वे टू मेक द चाइल्ड लर्न फोनिक साउंड्स। आप इसको वर्ड से रिलेट करके सिखाएंगे, कोई भी वर्ड किससे शुरू हो रहा है, दैट इज़ द साउंड। अब फन में फ की आवाज़ आ रही है। अब रैंडमली अगर बच्चा रिकॉल नहीं कर पा रहा है कि एफ फ की आवाज़ ए बी सी, तो आप बच्चे को ए बी सी रिवाइज करने के लिए बोलिए। ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल, सी फॉर कैट, डी फॉर डॉग, ई फॉर एलिफेंट, एफ फॉर फिश। फ की आवाज़ आ गई है तो बच्चा वुड अंडरस्टैंड फ, एफ। अन, अब ये यू फॉर अम्ब्रेला, अ की आवाज़ फिर कहाँ पर आ रही है हमें? अन, अम्ब्रेला, यू फॉर अम्ब्रेला, तो अ और न। एन फॉर नेस्ट, न, एफ यू एन, इस तरह से। अब बच्चा कुछ वर्ड्स इस तरह से लर्न करता है और कुछ वर्ड्स लर्न करेगा। अब हम सब जानते ही हैं कि टीचर्स क्लास में वॉवल वर्ड्स स्टार्ट कराती हैं, तो कैसे कराना है? एट वर्ड्स, एन, एम। इन वर्ड्स को कवर करने के लिए आप एक तो बच्चे को इस तरह से पहले समझाएंगे और साथ में अल्फ़ाबेट्स पे ही फोकस कराएंगे। ए बी सी डी। ए फॉर ए की आवाज़ आती है, एप्पल, इतना हम समझा चुके हैं, लेकिन उसके बाद जब हम लिखना शुरू कराएंगे स्पेलिंग्स, तो हम दोनों चीज़ों पे फोकस करा सकते हैं। ए फॉर एप्पल, बी, बी में ब की आवाज़ आ रही है, बी बोलने में ब की आवाज़ आ रही है। सी में क की आवाज़ है, डी में ड, ई, एफ, जी, एच,
I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z। ये जो अंडरलाइंड अल्फ़ाबेट्स हैं इनमें से भी वही साउंड्स आती है बोलने पे, जैसे कि ब, बी और ब उसी से शुरू हो रहा है। डी में भी कोई कंफ्यूजन नहीं है, डी फॉर डॉग और ड। एफ, ये जो अल्फ़ाबेट में लास्ट में जो आवाज़ आएगी, जैसे एफ फ, एफ फ पे ख़त्म हो रहा है तो फ की आवाज़ आ रही है। जे के एल एम म की आवाज़ आ रही है। एन न की आवाज़ आ रही है। ओ पी प क्यू आर एस टी यू वी व। तो जो अंडरलाइंड वर्ड्स हैं ये प्रोनाउंस करने पे भी अपनी साउंड्स बताते हैं। बस आपको ये बताना है जो बाद में जिस पे ये वर्ड, जैसे कि एस स एस स की आवाज़ आ रही है, ठीक है ना, इस तरह से बच्चों को सिखाना है और ये बहुत इजी हो जाएगा उनके लिए फिर ये वर्ड्स लिखना। जैसे कि वर्ड फॉर्मेशन में हमें कवर कराना ही है। कैट, कै की आवाज़ किससे आएगी? ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल, सी फॉर कै, CAT cat। फैट, A for apple, B for ball, C for cat, D for dog, E for elephant, F for fish, फै। तो हमें यहाँ पे F पता लग गया, फैट, और F बोलने से भी फ। तो दोनों चीज़ें आप रिलेट कराएंगे तो बच्चा इजीली इसको रिकॉल कर पाएगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें वो ऑलरेडी पढ़ चुका है। मैट, M ABCDEFG HIJKLM M आ गया, MAT मैट। तो इस तरह से आप अल्फ़ाबेट सॉन्ग का यूज़ भी कर सकते हैं, तो बच्चा इजीली इसको रिकॉल कर पाएगा। एन वर्ड्स, पैन, प की आवाज़ किससे आएगी? तो आप बच्चे को ABCD बोलिए, ABCDEFG HIJKLMNO पी की आवाज़ किससे आ रही है? प से, पैन। तो प की आवाज़ आ गई। टैन, ट, ABCDEFG HIJKLMNOP QRS ट, टी में ट की आवाज़ आ गई, तो टैन, TAN, टैन। ऐसी और वर्ड्स देखते हैं। लैन, रैंडम वर्ड्स कैसे करेगा बच्चा अल्फ़ाबेट्स को रिकॉल करते हुए। अल्फ़ाबेट सॉन्ग बोलने को बोलिएगा, ABCDEFG HIJKL, लैन, LAN, ल की आवाज़ बच्चे को समझ आने लग जाएगी। बिलीव मी, बहुत एक्सपीरियंस के साथ मैं आपको ये ईजीएस्ट मेथड बता रही हूँ जो बच्चे फोनिक साउंड्स यूज़ करते हुए लिखना सीख सकते हैं जिसकी हेल्प से। तो आप ये तरीका ज़रूर अपनाइएगा, आपको खुद ही आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि आपको बहुत फ़ायदा हुआ है। AM एम वर्ड्स, जैम, ABCDEFG HIJ जैम, JAM, जैम। मैम, M में म की आवाज़, धीरे धीरे बच्चा 2-3 दिन लगेगा, बच्चा खुद ही समझने लग जाएगा कि किस अल्फ़ाबेट से कौन सी आवाज़ आती है। मैम। रैम, र, R, आपको ये इस तरह से समझाना है। र पे ख़त्म हो रहा है तो र की आवाज़ आ रही है, आर बोलने से र की आवाज़ सुनाई दे रही है, तो रैम, RAM, रैम। तो इन दोनों तरीकों को जो ऑलरेडी बच्चे को आते हैं
इसी को यूज़ करते हुए आप बच्चे को कवर कराएंगे फोनिक साउंड्स और बच्चा बहुत इजीली इसको सीख जाएगा और एक बेस बनेगी बच्चे की जो बच्चा आगे फॉलो करेगा फर्दर 3 लेटर 4 लेटर वर्ड्स लिखने के लिए। आई होप आपको ये वीडियो बहुत यूज़फुल रहेगा और अगर आपको ये पसंद आया तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल बिकॉज़ मेरे लिए भी ये बहुत बड़ा मोटिवेशन है। इवन अगर एक सब्सक्राइबर भी ऐड होता है ना तो मुझे लगता है कि नहीं, दिस इज़ माय ड्यूटी टू गिव वन मोर बेटर वीडियो। तो इट मोटिवेट्स अस ऑल्सो, नॉट इवन मी। अगर आपको लगता है ना कि आप किसी भी वीडियो को, किसी भी चैनल को मिनिमम 2 या 2 से ज़्यादा बार देख चुके हैं तो आप प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कीजिए। इट इज़ फ्री ऑफ कॉस्ट बट इट इज़ अ वेरी बिग मोटिवेशन for those people who are making videos for you, and I think these are very helpful videos. So it is my request to you to please subscribe the channel because बहुत सारे ऐसे users होते हैं जो बिल्कुल देखते हैं चैनल को, समझते हैं, अप्रिशिएट भी करते हैं लेकिन सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो प्लीज़ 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 don't forget to subscribe the channel. It is a very big motivation especially for me. मुझे तो ऐसा लगता है, तो प्लीज़ आप करिएगा और मुझे चांस दीजिएगा ताकि मैं आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस, बहुत यूज़फुल वीडियोस लाती रहूं और आपके लिए बच्चों को पढ़ाना बहुत इजी हो जाए। एंड ऑल्सो प्रेस द बेल आइकन सो दैट आपको सारी अपडेटेड वीडियोस टाइम पर मिलती रहे। थैंक यू सो मच।